राजस्थान के ऐसे 7 कुंड, जिन 7 कुंडों का झरना एक साथ चलते हैं। यह कुंड राजस्थान के छापोली गांव उदयपुरवाटी के पहाड़ों में स्थित कदम कुंड एक प्राकृतिक जल कुंड है। यह कुंड अब की प्राकृतिक सुंदरता और धार्मिक महत्व के लिए जाना जाता है। इस कुंड का नाम कदम कुंड इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ पर कदम का पेड़ था। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु को कदम का पेड़ बहुत प्रिय था। यह भी कहा जाता है कि इस कुंड निर्माण किसी विशेषज्ञ द्वारा नहीं, बल्कि यह प्राकृतिक रूप से बना है। कदम कुंड उदयपुरवाटी से छापोली के रास्ते पर लगभग 2-3 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ऐसे वीडियो के लिए हमारे पेज को